आज है संडे एंड हम लोग राइड पे आए हैं विद BMW KTM, बहुत सारे KTM है, इम्पल्स है एंड ट्राइम्फ का आकाश है और पूरा कंट्री रोड ये देख सकते हो। हम लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं धुबरी के आसपास ही, कोकराझार डिस्ट्रिक्ट पे है फिलहाल। और भी 2 बाइकर्स उधर पे है हमारा, वो लोग चले गए, तो ये वाला रोड से होके इधर से होके जाएंगे हम लोग। एंड जो जंगल है भैया बहुत ही खूबसूरत व्यू है। कैसा लगा राइड करके? एकदम मस्त, बढ़िया लग रहा है। बढ़िया लग रहा है। ग्रेवल से ऑफ रोड ट्रेल से ऑफ राइडिंग का मजा आ रहा है। पूरा रोड, कंट्री रोड। हाँ कंट्री रोड, वही सोच के मैं वीडियो कर रहा हूँ। चलो चलते हैं।